सखी सहेली। सखी सहेली। सभी सखियों श्रोताओं को होली की शुभकामनाएं मंजरी वर्मा और आकांक्षा सिंह की ओर से। क्या बात तो बहुत सारी रंग भरी शुभकामनाएं, बहुत सारा प्यार सभी को। देखिए ना मंजरी जी, शुभकामनाएं देने के लिए मैं इतनी ज्यादा उत्सुक थी कि आपकी तरफ से भी मैंने ही दे दी। कोई बात नहीं, हमने इसीलिए बाद में दे दी। तो मंजरी वर्मा और आकांक्षा की तरफ से शुभकामनाएं, है ना। तो देखो कितना रंग बिरंगा होली का त्योहार होता है ना आकांक्षा। बिल्कुल। और हमारे जो सखी हैं, हमारी जो सखियां हैं, श्रोता हैं जो हमसे जुड़े हैं, उन्होंने भी कई सारे संदेश शुभकामनाओं के साथ, ढेर सारी मिठाइयों के साथ और रंगों के साथ हम तक पहुंचाए हैं। सारे दुखों और चिंताओं को भुलाकर इस त्योहार के रंग में रंग गए हैं। रंगों से खेलना, गाना, नाचना और पारंपरिक मिठाइयों और व्यंजनों का स्वाद चखना, क्या बात, यही सबका मजा है आज के दिन। इस दिन को बुराई पर अच्छाई की जीत और रिश्तों को पुनर्जीवित करने के दिन के रूप में मनाया जा रहा है। तो भाई मंजरी जी, ऐसा है कि रंगों की बौछार जो है ना, वो सवेरे से ही शुरू हो जाती है। हालांकि कई हिस्सों में आज और कल होली का त्योहार मनाया जाएगा। तो ठीक है, थोड़ी ज्यादा खेल लेंगे होली, है ना बहाने। क्योंकि देखो होली में क्या होता है, सभी पूरे उत्साह से भरे रहते हैं, मस्ती से मनाते हैं। और होली जो है एक भाईचारे का संदेश भी देता है। लोग अपने पुराने गिले शिकवे भूल करके एक दूसरे से गले मिलते हैं और मिठाइयाँ एक दूसरे को खिलाते हैं, है ना। और फागुन मास की पूर्णिमा को ये त्योहार मनाया जाता है, जैसा कि सभी जानते हैं। और बाजार की रौनक आकांक्षा जो है वो तो भाई देखते हुए बनती है कि जगह जगह था सजे रहते हैं, दुकानें सजी रहती, पिचकारियां भी टंगी रहती हैं और बहुत सारे अबीर गुलाल जाने क्या क्या चीजें होती है, रंग मतलब बढ़िया लगता है। कई तरह के रंगों से ये जो होली का दुकानें हैं वो सजी रहती हैं। हालांकि सुबह रंगों की जो बौछार की बात की ना मैंने, वो शुरू हो चुकी है। और अब तक तो कई लोग रंगों से सराबोर होके और दूसरों को करके थके हारे खा पी के शायद आराम भी कर रहे होंगे, या फिर गरम गरम पूड़ियाँ खा रहे होंगे, ऐसा भी तो हो सकता है। और शाम की जो होली में, शाम का जो होली मिलन का जो समारोह होता है ना, कई जगह पे वो सार्वजनिक होता है। और अक्सर आसपास के लोगों के घरों में जाना, अपने परिवार रिश्तेदारों के घरों में जाना, ये भी एक परंपरा होती है। बुजुर्गों से मिलना और पैर छू के उनका आशीर्वाद देना। देखो नए तो अब उसकी तैयारियां हो रही होंगी। जी बिल्कुल, और नए नए कपड़े पहन करके जाते हैं, ये खास बात होती है। और बच्चे तो मंजरी जी पहले से रंग खेलने लग जाते हैं। अब रंग नहीं तो पानी से ही खेल लेते हैं। और कई लोग तो इस दिन होली की टोली बनाकर निकलते हैं। और याद है हम लोग भी टोली में जाते थे, है ना। आज भी निकले होंगे भाई। और उन्हें हुरियारे कहा जाता है। वैसे ब्रज की होली, मथुरा की होली, वृंदावन की होली और बरसाने की होली और काशी की होली पूरे भारत के साथ साथ जग प्रसिद्ध है। क्या बात है। और होली का जो त्योहार है वो हर क्षेत्रों में लोग अपने अपने पारंपरिक और सांस्कृतिक रीति रिवाजों के अनुसार मनाते हैं। और अच्छा, होली में कई बार नए लोगों से मिल मिलाप भी हो जाता है। और ये नफरत और नाराजगी मिटाकर नए सिरे से लोगों के करीब भी लाता है। और ये त्योहार हमारी प्राचीन संस्कृति का अंग भी है। ये जो है कृष्ण और राधा की प्रेम की कहानी का भी अंश है। और ब्रज में इस दिन लोग कृष्ण राधा जैसा सजकर चेहरों पर रंग लगाकर पूजा करते हैं। वहीं दक्षिण भारत में कुछ लोग इस दिन भगवान शिव और कामदेव की पूजन अर्चन करके भी मनाते हैं। और इस दिन घरों में तरह तरह के पकवान बनाए जाते हैं भाई। तो बनेंगे, सुगंध दूर दूर तक फैलती है। यहाँ तक तो नहीं आ रही कहीं, है ना। वैसे होली हमारी नई फसलों का भी त्योहार है। इन दिनों फसलें कट कर कच्चे माल के रूप में खलिहानों में रखी रहती हैं। तो किसानों के चेहरे की जो खुशी है वो देखते ही बनती है। बरसाने में लठमार होली खेली जाती है। वृंदावन में महिलाएं पुरुषों को लाठियों से मारती हैं। मथुरा वृंदावन की बात हो रही है ये। और पुरुष ढाल से अपनी रक्षा करते हैं। रंग अबीर गुलाल फेंकते हैं लोग और ढोल बजाकर गीत गाए जाते हैं। भाई होली के त्योहार में लोकगीतों की भरमार रहती है। फाग है, धमार है,
इस तरह के गीतों की धूम मच जाती है। ढोलक, झांझ, मजीरों की धुन में रंगे सभी खूब नृत्य करते हैं और इसके सिर्फ नृत्य ही नहीं करते, वही गुजिया है, कांजी बड़े और कहीं-कहीं तो होली के दिन आम्र मंजरी और चंदन को मिलाकर खाने का भी खाने की भी एक परंपरा है। बिल्कुल। हमारी एक साथी कह रही हैं कि होली का अर्थ है एच हेट यानी घृणा, ओ आउट यानी बाहर, एल लव यानी प्रेम और आई इन भीतर यानी नफरत और घृणा को बाहर निकालकर प्रेम को अपने मन में रखो। क्या बात। नफरत की होली को जलाओ और प्रेम का रंग बरसाओ, मस्ती में डूब जाओ, हंसो और हंसाओ। और देखियो एक और संदेश है कि फागुन आता देखकर उपवन हुआ निहाल, अपने तन पर लेपता केसर और गुलाल, तन हो गया पलाशता मन महुए का फूल, फिर फगुआ की धूम है फिर रंगों की धूल, मादक महुआ मंजरी महका मंद समीर, भंवरे झूले फूल पर मन हो गया अधीर, ढोल मंजीरे बज रहे उड़े अबीर गुलाल, रंगों ने उधम किया बहकी सबकी चाय, कोयल कूके कान्हड़ा भंवरे भैरव राग, गली गली में गूंजता एक ताल में फाग। नैनों की पिचकारियां भावों के हैं रंग, नटखट फागुन कर रहा अंदर मन को तंग, रंगों की बारिश हुई आधी चली गुलाल, मन भर होली खेलिए मन न रहे मलाल, उजली उजली रात में किसने गाया फाग, चांद छुपाता फिर रहा अपने तन के दाग, नेह आस विश्वास से हुए कलुष सब दूर, भीगे तन मन आत्मा होली का दस्तूर, होली का दस्तूर। नैनों में रंग हो दिल में उमंग हो, सैया भी संग हो तो होली है होली, होली है होली सखी होली है होली। नैनों में रंग हो दिल में उमंग हो, सैया भी संग हो तो होली है होली। गुलाल उड़े रेशम से बाल उड़े, लहरा के गालों पे छाए, लहरा के गालों पे छाए सखीरे, लहरा के गालों पे छाए। ओ भीगी चुनरिया पे पीती नजरिया, जो फिसले तो हम शर्माए, जो फिसले तो हम शर्माए। दिल पे न जोर हो सीने में शोर हो, साथ चित चोर हो तो होली है होली। नैनों में रंग हो दिल में उमंग हो, सैया भी संग हो तो होली है होली। नैनों के बाल चले दुनिया के दिल भी चले, आती है कब रोज होली, आती है कब रोज होली सखी, आती है कब रोज होली। ओ निकले सवारी इधर से हमारी, उधर से सजनवा की टोली, उधर से सजनवा की टोली। बजती मृदंग हो रंगों की जंग हो, भिगा भिगा अंग हो तो होली है होली। नैनों में रंग हो दिल में उमंग हो, सैया भी संग हो तो होली है होली। वैसे मंजरी जी, होली
में खेलने में जो रंगों का इस्तेमाल होता है ना, तो कोशिश करें कि केमिकल युक्त रंगों की बजाय प्राकृतिक रंगों का इस्तेमाल बिल्कुल। ज़्यादा करें। जैसे चंदन, गुलाब जल, टेसू के फूलों से बना रंग, जो त्वचा को भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। बिल्कुल। और रासायनिक रंगों से तो हमें खैर बचना ही चाहिए। कुछ लोग पेंट के रंग लगाने लग जाते हैं, जो कि त्वचा के लिए उनसे तो बेहद बिल्कुल भी हानिकारक नहीं, होते बिल्कुल हैं। भी नहीं हाँ, खेलना चाहिए। और बहुत से कवियों का प्रिय विषय रहा है होली। बिल्कुल। भक्तिकाल और रीतिकाल के हिंदी साहित्य में होली और फागुन का विशिष्ट महत्व रहा है। कवि विद्यापति जैसे हुए सूरदास, रहीम, रसखान, पद्माकर जी, जायसी, मीराबाई, कबीर, बिहारी, केशव, घनानंद जैसे कवियों ने इस पर लिखा है। और महाकवि सूरदास ने बसंत और होली पर 78 पद लिखे हैं। सूफी संतों ने भी कवियों ने भी होली पर सुंदर रचनाएं लिखी हैं। और भाई कथक नृत्य के साथ होली के गीतों का सौंदर्य जो है वो देखते ही बनता है। होली, धमार और ठुमरी पर प्रस्तुत की जाने वाली अनेक सुंदर बंदिशें, जैसे चलो गुइया आज खेलें होरी, कन्हैया धर, आज भी लोकप्रिय है। बिल्कुल। और ऐसे ही ध्रुपद में गाए जाने वाली एक लोकप्रिय बंदिश है, खेलत हरि संग सकल रंग भरी होरी सखी। भारतीय शास्त्रीय संगीत में कुछ राग ऐसे हैं जिनमें होली के गीत विशेष रूप से गाए जाते हैं। बसंत, बहार, हिंडोला और काफी ऐसे ही राग हैं। और उपशास्त्रीय संगीत में चैती है, दादरा और ठुमरी में अनेक प्रसिद्ध होली गीत हैं। और ऐसे ही जैसे महाकवि सूरदास ने कहा लिखा है कि अपने कृष्ण और राधा की मधुर छेड़खानी भरी होली जो खेल रहे हैं उसका बहुत ही सुंदर वर्णन किया है कि हरि संग खेलती हैं सब भाग, यही मिस करती प्रगट गोपी उर अंतर को अनुराग, सारी पहरी सुरंग कसी कंचुकी काजर दे दे नैन, बनी बनी निकसी निकस भई ठाड़ी सुनी माधो के बैन, डफ बांसुरी रुंज अरु महुआरी बाजत ताल मृदंग, अति आनंद मनोहर बानी गावत उठित तरंग। वाह, है ना। मीराबाई ने भी इस एक पद में कहा है कि रंग भरी राग सु भरी री, होली खेलिया श्याम संग संग श्याम रंग सु भरी री, उड़त गुलाल लाल बादला रो रंग लाल, पिचका उड़ावा रंग रंग री झरी री, जोवा चंदन अर राजा माह केसर नो गागर भरी री, मीरा दासी गिरधर नागर चेरी चरण धड़ी री। इसका अर्थ यह है कि हे सखी, मैंने अपने प्रीतम कृष्ण के साथ रंग से भरी प्रेम के रंगों से सराबोर होली खेली और होली पर इतना गुलाल उड़ा जिसके कारण बादलों का रंग भी लाल हो गया। रंगों से भरी पिचकारी से रंग रंग की धाराएं बह चली। मैंने मटकी में चोवा, चंदन, अर्गजा, केसर और आदि भर कर रखे हुए हैं। मैं तो उन्हीं गिरधर नागर की दासी हूँ और उन्हीं के चरणों में मेरा सर्वस्व समर्पित है। क्या बात है। और देखो ना, सजीव वर्णन किया है मीराबाई ने। और इसी तरह देखो कमेंट भी आया कि फागुन आया रे गलियों गलियों रंग गुलाल, कुमकुम केसर के सौथाल भर भर लाया रे, फागुन आया रे, होंठ हटीले रंग गुलाबी और नयन कजरारे, बिंदिया के झिलमिल में लाखों चमक रहे ध्रुव तारे, लहंगा नीला चुनरी लाल, पीछे कंचुक में कुसमाल, तन लहराया रे, फागुन आया रे। क्या बात है। और भी कुछ संदेश आए हैं? बिल्कुल, बहुत सारे संदेश हमारे पास आए हुए हैं और इसमें से एक संदेश ये है कि लिखते हैं कि रंगोत्सव होली पर्व की बधाई और हार्दिक शुभकामनाएं। सभी विषय अच्छे हैं लेकिन दादी माँ के नुस्खे में मैं आज चक्री फूल ये कौन सा फूल है जानेंगे, जैसा आपने बताया था आगे भी, और देखते हैं भाई अब पता चलेगा। भाई इसके बारे में आगे पता चलेगा। वैसे बुरा न मानो होली है। होली उत्सव के एक भाग के रूप में एक व्यक्ति और उसके कपड़ों को रंग से ढकने के लिए अग्रिम रूप से मतलब अनौपचारिक माफी मांगी जाती है। ये होली पर करीबी दोस्तों के साथ इस्तेमाल किए जाने वाले नमस्ते का भी मतलब एक प्रकार का विकल्प है और इसका अनुवाद है कि प्लीज डोंट फील बैड, इट्स होली। ये अनुवाद हमारे एक साथी ने हमें कहा है कि बुरा न मानो, तो सही बात है ना। सही बात है, बुरा न मानो होली बोल के, लेकिन उसकी भी एक सीमा होती है। इस बारे में और बात करेंगे एक ब्रेक के बाद जी।
देश की सुरीली धड़कन विविध भारती पर आप सुन रहे हैं कार्यक्रम सखी सहेली। हाँ, तो ब्रेक पर जाने के पहले होली के रंग और सारी बातें की बातें हो रही थी। लेकिन अब हम बात करेंगे कि भाई होली जो है, हाँ देखिए मंजरी जी, ऐसा है सवेरे सवेरे होली रंग हम खेल कर आ चुके हैं, लेकिन उसके बाद जो असली समस्या होती है ना, वो होती है कि दूसरे दिन अपने अपने काम पर जाना है, ये रंग कैसे छुड़ाएं। जी, तो उसके बारे में देखो बहुत सारी बातें हैं कि नारियल रंग निकलने बाकी रह गए हैं, उनके लिए वो छुड़ा लें, मतलब कुछ तो बाकी रह गया होगा, देखो है ना आकांक्षा। तो नारियल का तेल लगाएं चेहरे पर, तेल रंग को पिघला देता है और हल्की सी मसाज करते हुए लगाएं और आप इसको फिर साबुन से या फेस वॉश से आप धो लीजिए। और इसी के साथ साथ दूसरा भी तरीका है कि गेहूं के आटे में नारियल का तेल मिलाकर लगा लें, तो इससे भी आपका रंग जो बचा हुआ है आपसे नहीं छूट पाया वो छूटेगा। और या तो फिर आप मुल्तानी मिट्टी से भी सफाई कर सकते हैं। और अगर आपकी स्किन में, त्वचा में खुजली हो रही हो तो ग्लिसरीन और गुलाब जल को मिलाकर आप लगाएंगे तो आपको काफी हद तक राहत मिलेगी। बिल्कुल। तो और अगर नाखून में रंग है तो नींबू का रस लगा लें उस पे, और हल्के गुनगुने पानी में नींबू की कुछ बूंदें डालकर अपने नाखूनों को उस पानी में डुबो कर रखें। ऐसे खेलने से पहले अगर नाखूनों पे नेल पेंट लगा लेंगी, खासकर महिलाएं, तो जो रंग है वो नहीं चढ़ेगा। बादाम तेल की कुछ बूंदें डालें और उसको धीरे धीरे मसाज करें तो रंग धीरे धीरे निकल जाएगा। और इसके साथ साथ बेसन में नींबू व दूध मिलाकर पेस्ट बनाकर त्वचा पर लगा सकते हैं और उसके बाद आप गुनगुने पानी से धो लीजिए। और खीरे का रस, गुलाब जल, 1 चम्मच सिरका मिला लें, इसको चेहरे पर लगा ले तो दाग धब्बे दूर हो जाएंगे। और मूली का रस आकांक्षा, वो भी बड़ा कारगर है कि मूली का रस, उसमें दूध व बेसन या मैदा मिलाकर पेस्ट बना लिया, तो आप बेसन मिलाएं या मैदा मिलाएं। और दूध, कच्चा पपीता आप पीस कर भी लगा सकते हैं। इसके बाद मुल्तानी मिट्टी, बादाम का तेल मिलाकर लगा ले, चेहरे पर आधे घंटे बाद धो ले। इनको आगे पीछे कर सकते हैं आप तीनों चीजों को। तो भाई होली खेलना है तो भाई जमकर खेलनी चाहिए। और कुछ सावधानियां भी रखनी चाहिए कि किसी को जबरदस्ती रंग न लगाएं और बच्चों का खास ध्यान रखें। बिल्कुल। आंखों में रंग न जाने पाए। अगर गलती से चला भी गया है तो तुरंत उसे सादे पानी से धो लें, आंखें अपनी धोएं। और छोटे बच्चों के, जिनकी बहुत हाल के गोदी के बच्चे होते हैं या 1 साल के होते हैं, तो रंगों से दूर रखें, बिल्कुल दूर रखें तो ज्यादा अच्छा। पशु पक्षियों को भी, खासकर जो कॉलोनी के जानवर होते हैं या आसपास जो जानवर होते हैं, उन्हें भी रंग न लगाएं। हालांकि मंजरी जी, होली का दिन ऐसा होता है ना कि कोई बहाना नहीं चलेगा। ये उनके लिए कहा जा रहा है जो होली खेल चुके हैं या होली खेले ही नहीं है, मतलब घर से निकले नहीं है, लेकिन फिर भी शाम को वो रंग से बच नहीं सकते। बिल्कुल नहीं बच सकते। आओ रे आओ, आओ रे आओ, आओ रे आओ, खेलो होली बीरज में, खेले होली नंदलाल। आओ रे आओ, खेलो होली बीरज में, खेले होली नंदलाल। आओ रे आओ, खेलो होली बीरज में, खेले होली नंदलाल। आओ रे बबुआ, आओ रे बिटुआ, आओ रे बबुआ, आओ रे बिटुआ, डालो अबीर गुलाल, खेले होली नंदलाल। आओ रे आओ, खेलो होली बीरज में, खेले होली नंदलाल, खेले होली नंदलाल। आओ रे बबुआ, आओ रे बिटुआ, आओ रे बबुआ, आओ रे बिटुआ, डालो अबीर गुलाल, खेले होली नंदलाल।
हरे रामा ब्रिज में होली खेले सब ब्रिज नारी रे हारी। ओ राम धनवा ओ 225 की बात कहनी बा 200 चले काट में सुना भी नहीं रे। हाँ गोप गोपाल भी रंगवा डारे, गोप गोपाल भी रंगवा डारे, गाय कबूल की हारी रामा, गाय कबूल की हारी रामा। हरे रामा ब्रिज में होली खेले सब ब्रिज नारी रे हारी। हरे रामा ब्रिज में होली खेले सब ब्रिज नारी रे हारी। गोप गोपाल भी रंगवा डारे, गोप गोपाल भी रंगवा डारे, गाय कबूल की हारी रामा, खेले होली नगला। तो भाई देखो, अब होली तो हम लोग ने खेल ली, लेकिन अब हम आकांक्षा दादी माँ के नुस्खे में जो हमारा चक्री फूल है इसके बारे में बात करेंगे। तो पहले तो ये बता दें कि चक्री फूल का जो पेड़ होता है उसमें स्टार की तरह से चक्री लगती है, हरे हरे रंग की लगती है। पहले तो बड़ी सुंदर लगती है और बाद में वो पक के भूरी हो जाती है। ठीक है, मतलब सितारे के आकार के जो उसके फल रहते हैं, बिल्कुल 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 हरे रंग की रहती है और एक एक अलग अलग डाली में ऐसे जब वो सूखती है तब वो भूरे रंग की हो जाती है। और ये एक मसाला है ना, मसाले में प्रयोग किया जाता है। और चक्री का फूल या चक्र फूल एक स्टार के आकार का जो मसाला हमने बताया, और इसमें जो होता है वायरल संक्रमण से लड़ने की प्रतिरक्षा यानी इम्यूनिटी को बढ़ाने के गुण मौजूद होते हैं। और ये मसाले के रूप में ज्यादातर पनीर की सब्जी में पड़ता है। इसकी भीनी खुशबू जो है वो बहुत अच्छी लगती है और इसके सेवन से पेट संबंधी विकार दूर होते हैं। गरम मसाले के रूप में उपयोग किया जाता है। इसमें पॉलीफेनाइल फ्लेवोनाइड्स, एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल के गुण पाए जाते हैं जो सेहत और सुंदरता दोनों के लिए लाभकारी होते हैं। वैसे मंजरी जी, ये अधिकतर भारतीय जो रसोई घर हैं उनमें पाए जाने वाला एक बहुत आम मसाला है। इसके जो गुण हैं वो बहुतायत है। बिल्कुल। अब आपने कहा सिर्फ आपने कहा पनीर की सब्जी में पड़ता है। भाई पनीर की सब्जी में पड़ता है, बहुत सारी है लेकिन हमने बताया नहीं। पुलाव में पड़ता है और बिरयानी में पड़ता है, और आप चाहें तो कई सब्जियों में इसे डाल सकते हैं। वैसे इसका काढ़ा बनाकर पीने से सर्दी, जुकाम और बुखार में आराम मिलता है। इसकी तासीर हालांकि गर्म होती है, इसलिए शारीरिक क्षमता अनुसार ही चक्री फूल का सेवन हमें करना चाहिए। इसलिए चक्री फूल को 1 गिलास पानी में उबाल लें और इसमें काला नमक और नींबू का रस मिलाकर पिएं। ये भी फायदेमंद है पेट के लिए। बिल्कुल। और इसमें एंटीऑक्सीडेंट के गुण पाए जाते हैं। इसके साथ इसमें विटामिन ए और सी पाए जाते हैं जो उम्र बढ़ने के साथ होने वाले फ्री रेडिकल्स को दूर करते हैं। इसको पीस कर पेस्ट बना लें, चेहरे पर लगाएं, जिससे कि आपकी सुंदरता जो है उसमें निखार आने लगेगा। त्वचा अच्छी, मतलब त्वचा में एक कहते हैं ना तरावट सी आती है। वैसे अंग्रेजी में इसे कहते हैं स्टार एनिस। रोजाना के पैर दर्द, पेट की गैस या सूजन में भी इससे फायदा मिलता है। सूखी खांसी, जोड़ों के दर्द में भी ये काफी असरकारक है। और चक्री फूल का तेल जो है वो बाजार में मिलता है, तो इससे बाजार से भी लिया जा सकता है। इससे पैरों और जोड़ों की मालिश करेंगे तो जो दर्द है ना उसमें काफी आराम मिलेगा। और यदि फंगल इन्फेक्शन है तो इसके पानी को लगा लें, भिगो कर इसको आपको लगाना है। चूंकि इसमें एथेनाइल पाया जाता है इसलिए सूजन वाली जगह पर इसका तेल लगा लें। और इसका जो उपयोग करना होता है वो 3 से 5 चक्री के फूलों को गर्म पानी में 10 मिनट के लिए भिगो कर रख दिया जाता है, फिर छान कर पानी निकाला जाता है, फिर लगाया जाता है। इसके अलावा आप इसका पाउडर भी बना के रख सकते हैं। इसे जो आपको लेना है तो पानी गर्म कर लें और साथ में 1/4 चम्मच यानी इसका पाउडर आप साथ में गर्म पानी के साथ में ले सकते हैं। त्वचा के दाग धब्बों को भी दूर करता है। विटामिन सी इसमें पाया जाता है जो कि हाइपर पिगमेंटेशन को कम करता है और त्वचा की धुर्रियां भी जो झुर्रियां हैं वो दूर होती हैं।
चक्री फूल की जो चाय है वो कहते हैं कि डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए फ़ायदेमंद है और महिलाओं में जो पीरियड पेन होता है उसमें भी राहत मिलती है। ख़ासकर चाइनीज़ और भारतीय व्यंजनों में इसका इस्तेमाल होता है। स्टू है, करी है, बिरयानी है और पुलाव में डाला जाता है। वैसे इसका इस्तेमाल बहुतायत किसी भी चीज़ का इस्तेमाल अधिक मात्रा में ना करें, सीमित मात्रा में करें। और हमारी एक सखी भी लिख रही है कि आयुर्वेदिक में भी दवा औषधियों में भी इसका बहुत तरह से काम इस्तेमाल किया जाता है। आगे बढ़ेंगे इस गीत के साथ। चपलम चपलाई रे दुनिया को छोड़ तेरी गली आई रे आई रे आई रे। अपलम चपलम चपलाई रे दुनिया को छोड़ तेरी गली आई रे आई रे आई रे। वो दुनिया को छोड़ तेरी गली आई रे आई रे आई रे। बड़ा मजबूर किया हाय तेरे प्यार ने, मार दिया हाय तेरे प्यार ने। बड़ा मजबूर किया हाय तेरे प्यार ने, मार दिया हाय तेरे प्यार ने। अब पछताए दिल हाय कित जाए दिल, अब पछताए दिल हाय कित जाए दिल। काहे को ये आग लगाई रे लगाई रे लगाई रे। अपलम चपलम चपलाई रे दुनिया को छोड़ तेरी गली आई रे आई रे आई रे। वो दुनिया को छोड़ तेरी गली आई रे आई रे आई रे। मंजरी जी बस हम भी गए और यूं आए क्योंकि समय ब्रेक का है।
सुन रहे हैं विविध भारती पर सखी सहेली कार्यक्रम। चलिए एक संदेश सुन लेते हैं। बिल्कुल। मैं हूँ शाइना एनसी। स्वागत है आप सभी का अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर विशेष कार्यक्रम। देश की जानी मानी, सफल और आत्मनिर्भर महिलाओं से बातचीत। नारी शक्ति है, सम्मान है, नारी गौरव है, अभिमान है, नारी ने ही रचा ये विधान है, नारी को हमारा शत शत प्रणाम है। सुनिए ये विशेष कार्यक्रम शाइना एनसी के साथ 8 मार्च दोपहर 3 बजे सिर्फ देश की सुरीली धड़कन विविध भारती पर। तो आकांक्षा देखो, हमारी जो सखी का कमेंट हम पढ़ रहे थे, तो वो चक्री फूल के पढ़ रहे ना, तो उसको पढ़ देते हैं कि आयुर्वेदिक औषधि की तरह काम करता है चक्रफूल। चक्रफूल से जोड़ों और पेट के दर्द में भी राहत मिलती है। इसे चक्री फूल और चक्रफूल दोनों कहते हैं। रोजाना के पैर दर्द, पेट की गैस या सूजन आदि से परेशान रहने वाले लोग इस एक नुस्खे का पूरा लाभ उठा सकते हैं। चक्रफूल या स्टार एनिस ऐसा मसाला है जो बड़े काम का है। ये फूल देखने में बिल्कुल किसी सितारे के आकार का नजर आता है और इसका आयुर्वेद में खासा महत्व है। खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए इसे मसाले के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। चक्रफूल यानी स्टार एनिस के एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल गुण, सूखी खांसी, जोड़ों में दर्द और इलाज के बहुत सारे इसके फायदे होते हैं। और इसको मतलब आप कई तरह से अपना सकते हैं, क्योंकि ये बड़ा काम का फूल है, फायदा पहुंचाता है ना। बड़ी अच्छी सी जानकारी। इनको धन्यवाद देते हुए एक और संदेश की ओर बढ़ते हैं। होली का त्योहार बिल्कुल सिर्फ मौज मस्ती के लिए नहीं, बल्कि ये हमें परंपराएं, प्रकृति में बदलाव, जीवन के मूल्य और न जाने कितना कुछ जानने का मौका देता है। होली केवल हम नहीं मनाते, बल्कि पूरी प्रकृति मनाती है। टहनियों पर खिलते टेसू के फूल होली का संकेत देते हैं। पतझड़ के बाद नए पत्ते भी ये उत्सव मनाते हैं। होली नए सृजन की भी प्रतीक है, क्योंकि पतझड़ के बाद होली से ही प्रकृति फिर हरी भरी हो जाती है। होली प्रकृति में उजागर हुई उमंग का, सर्दियों की जकड़न से गर्मी के खुलेपन की ओर बढ़ने का त्योहार है। और मंजरी जी, हम तो ये भी कहेंगे कि होली प्यार बांटने का भी त्योहार है। बिल्कुल, क्योंकि प्यार सागर से गहरा एक असीम भाव है। एक ऐसी भावना है ना आकांक्षा, जो दिल को सुकून देती है। और यदि आप सच्चे दिल से प्यार की भावना को समझते हैं, प्यार का जो दायरा है वो बड़ा ही विशाल है। छोटी सी छोटी चीजों से प्यार हो जाता है। और प्यार माता पिता, भाई बहन, दोस्त, पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका, बच्चों से प्यार, अपने बड़े बुजुर्गों से प्यार, यानी सभी रिश्ते इसी प्यार से बंधे होते हैं। प्यार कभी कम नहीं होता है। और ये एक ऐसा धन है कि आप जितना बांटेंगे उतना ही वो बढ़ता जाएगा। इसे कोई चुरा भी नहीं सकता है। जैसे ज्ञान के बारे में कहा जाता है कि ज्ञान को कोई चुरा नहीं सकता है, विद्या को कोई चुरा नहीं सकता है। फिर हम क्यों नहीं प्यार बांटते चले, है ना भाई। प्यार समर्पण चाहता है, सेवा चाहता है। प्यार के बदले प्यार ही मिलेगा। भाई ऐसा कहा जाता है, यदि आपके भाव सच्चे हैं तो अपने अंदर का अभिमान, ईर्ष्या, जलन त्याग कर आगे बढ़ें प्यार से, तो जिंदगी फिर से हंसने मुस्कुराने लग जाती है। एक दूसरे की मदद करना भी भाई प्यार का ही तो एक रूप है। किसी के गम को, दुखों को आप सुन लें, उसे बांट लें, उसको प्यार से समझाएं, तो वो प्यार मरहम की तरह काम करता है। बिल्कुल। और जब हम किसी की उदास जिंदगी में कुछ पल रुक कर दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं, तो उदासी के काले बादलों से उम्मीद की नई किरणें झांकने लग जाती है। हम में से कोई किसी के लिए फरिश्ता बन जाता है, लेकिन उससे पहले हम इंसान हैं। हमें इंसानियत को अपना बनाना है। इसमें छुपे हुए प्यार के गीत जो गुनगुनाए जाते हैं, किसी के चेहरे पर 2 पल की हंसी मुस्कुराहट ला कर भी आप देख सकते हैं। देखिए किसी के, जैसे कि कैसे वो आपके प्यार में बंध जाएगा जब आप उसके लिए कुछ करेंगे और मुस्कुराहट लाएंगे उसके चेहरे पर। हमेशा आप के आने का इंतजार वो करेगा, क्योंकि आपने उसके दिल को, आत्मा को छुआ है। भीतर से किसी की खोई खुशी को वापस लाना, ये प्यार के द्वारा ही संभव होता है। आकांक्षा, बिल्कुल सही बात। अब जैसे छोटे एक नन्हे से बच्चे को ही लीजिए, भाई हम उन्हें टॉफी देते हैं या छोटा सा कोई मनपसंद का खिलौना लाकर देते हैं, तो वो छोटा बच्चा कितना खुश हो जाता है, आपको प्यार करने लग जाता है, दोबारा इंतजार करता है आपका कि भाई हम कब आएंगे और कब उन्हें टॉफी या खिलौने देंगे, क्योंकि बच्चे को आपने अपना प्यार तोहफे के रूप में दिया है। अब जरूरी नहीं हमेशा टॉफी या कोई उपहार दिया ही जाए। बिल्कुल, वो सिर्फ जो बच्चा है ना, वो सिर्फ आपके प्यार का इंतजार करता है। यानी हम प्यार वहां बांटते चलते हैं,
जहाँ जैसी जिसको ज़रूरत होती है। वैसे प्यार में भेदभाव नहीं होता, भेदभाव तो हम इंसानों की सोच में होता है। बिल्कुल। और प्यार कितना सुखद एहसास है ना आकांक्षा? जब समुद्र की दूर से आती लहरें पैरों को भिगोकर लौटती हैं तो हमें महसूस होता है ये तो उनका प्यार भरा शीतल स्पर्श था। रोम रोम उस जलधारा का ऋणी हो जाता है जो शरीर को ऊर्जा से भर गई। आखिर पंच तत्व से बने शरीर का जल भी तो एक तत्व है। जैसे ही वो पास आया मन प्रसन्न हो गया, ऐसे ही हम सभी के प्यार भरे स्पर्श होते हैं। कभी किसी का बुजुर्ग का हाथ पकड़कर पास बैठो, उनसे उनके जीवन के किस्से सुनो, आपके उस पल के प्यार को वे महसूस होकर खुश हो जाएंगे, जीने की लालसा से भर उठेंगे। प्यार ऐसे भी तो बांटा जा सकता है। बिल्कुल। और इस भौतिकवादी समय में थोड़ा प्यार बांटने की सोचें और थोड़ा प्यार पाने की भी। किसी के लिए कुछ करें तो कोई उम्मीद ना करें, जो स्वतः आपको प्यार दे वही सही है। क्योंकि भागम भाग भरी जिंदगी की दौड़ में किसी के पास किसी के लिए वक्त नहीं है। बैठना तो दूर, उसका आभार मानना भी कोई ठीक नहीं समझे। आप समय के साथ भाग रहे हैं, लेकिन थोड़ा सोच कर देखिए कि इस दौड़ में क्या खोया जा रहा है। अपनों का प्यार, रिश्तों में दूरी। बिल्कुल। और नए लोगों के बीच अपनी पहचान बनाना, उनका प्यार पाना उतना आसान नहीं। उसके लिए हमें सब्र के इम्तिहान से गुजरना पड़ता है। पहले हमें उन्हें तवज्जो देनी होती है, उनको ध्यान से सुनना होता है, तभी वो आपको सुनेंगे, जानेंगे और प्यार भी देंगे। यानी पहले आपको उनके बीच प्यार सद्भाव की अलग जगानी है, फिर आपको भी प्यार मिलेगा। कहने का अर्थ यही है कि प्यार देना सीखे, बाद में प्यार आपको अपने आप मिलने लगेगा। बांटते चलो, प्यार बांटते चलो, हे प्यार बांटते चलो, प्यार बांटते चलो। क्या हिंदू क्या मुसलमान, हम सब हैं भाई भाई। प्यार बांटते चलो, प्यार बांटते चलो, हे प्यार बांटते चलो, प्यार बांटते चलो। जिंदगी की निशानी, ये बुजुर्गों का कहना है यारो। एक ही साज के तार हैं सब, हमको मिलजुल के रहना है यारो। ये प्यार है जिंदगी की निशानी, ये बुजुर्गों का कहना है यारो। एक ही साज के तार हैं सब, हमको मिलजुल के रहना है यारो। हे सोचो कल क्या थे, देखो अब क्या हो, उनको से न डूबे कहीं अपनी ये लड़ाई। प्यार बांटते चलो, प्यार बांटते चलो, हे प्यार बांटते चलो, प्यार बांटते चलो।
सबसे पहले तो इंसान तुम हो, हे राम ये है तो रहमान तुम हो, ये है करतार तो जौन तुम हो, नाम कुछ हो मगर ये न भूलो, सबसे पहले तो इंसान तुम हो, हे नन्हे शहजादों करके नेताओ, तुमसे हमने क्या क्या उम्मीदें हैं लगाई, प्यार बांटते चलो, प्यार बांटते चलो, प्यार बांटते चलो, प्यार बांटते चलो। जनता है वो ताज देखो, हर जगह प्यार की है कहानी, प्यार सदियों से अब तक अमर है, और हर चीज है आनी जानी, ये जनता है वो ताज देखो, हर जगह प्यार की है कहानी, प्यार सदियों से अब तक अमर है, और हर चीज है आनी जानी, ये जब तक ये दुनिया है तब तक ये जिंदा है, सबने सर झुकाया जब इनकी याद आई, प्यार बांटते चलो, प्यार बांटते चलो, प्यार बांटते चलो, प्यार। तो बरस बरस पर आती होली, रंगों का त्योहार अनूठा, चुनरी इधर उधर पिचकारी, गाल भाल पर कुमकुम फूटा, लाल लाल बन जाते काले, गोरी सूरत पीली नीली, मेरा देश बड़ा गर्वीला, रीत रसम ऋतु रंग रंगीली, नीले नभ पर बादल काले, हरियाली में सरसों पीली। भाई ये प्यारी सी कविता गोपाल सिंह नेपाली जी की लिखी हुई है। और आकांक्षा, शीत की लंबी लंबी ठंडी रातों के चित्रण भरे दिनों के बाद प्रकृति में मनभावन रंग रंगीले फागुन का सुहाना आगमन मन को रंग जाता है। इस मौसम की छटा निराली, कहीं फूल रही पीली सरसों, कहीं खिले लाल रंग टेसू के, आम्र मंजरियां खिली वृक्ष पर, महुआ महके बागों में, शाखों पर कोमल हरी पत्तियां धीरे से नैनों को खोल रही, कलियां खिलने को आतुर रंग बिरंगे पुष्प खिले मधुबन में, धरा बिखेरे इंद्रधनुषी छटा, ऐसे में होली लेकर आई रंगों का संसार, नीले पीले लाल हरे नारंगी गुलाबी रंगों से भर गया है थाल अबीर गुलाल, अंजरी भर भर सखियां करती एक दूजे परिवार, लो देखो आ गया रंग भरा होली का त्योहार। क्या बात है। सतरंगी बौछारें लेकर, इंद्रधनुष की धारें लेकर, मस्ती की हमजोली आई, रंग जमाती होली आई, पिचकारी हो या गुब्बारा, सबसे छूट रहा फव्वारा, आसमान में चित्र खींचती कैसी आज रंगोली आई, रंग जमाती होली आई, चंग मृदंग बजे बस्ती में, झूम उठे बच्चे मस्ती में, ताल ताल पर ठुमका देती धूल उड़ाती टोली आई, रंग जमाती होली आई। योगेंद्र दत्त शर्मा की ये जो कविता है, इसकी जो कुछ पंक्तियां है ना मंजरी जी, सबसे छूट रहा फव्वारा और झूम उठे बच्चे मस्ती में, बात है। पढ़ते पढ़ते बस आंखों के सामने दृश्य आ गया और अंतिम पंक्ति में कितना सुंदर भाव है, ताल ताल पर ठुमका देती धूल उड़ाती टोली आई। बिल्कुल वही फिजाओं में खुशबू है रंगों की, फाग की गूंज है होली में, खुशियों की फुहार है होली में, कहीं बिखरी है अमलतास की सुर्खी, कहीं स्वर्ण आभा से सराबोर है अमलतास, चहुं ओर प्रकृति के आंचल में रंग बिखेर हजार, कितना अनुपम श्रृंगार किया है धरती ने, मुस्काई देखो होली जो है कितनी खुशियां है लाई, थाल सजे मीठे पकवानों से, कैसी सुगंध घर घर से आई, कितनी प्यारी होली आई। ये कुछ पंक्तियां हैं। किसी ने क्या खूब कहा है, मौसमे होली है दिन आए हैं रंग और राग के, मौसमे होली है दिन आए हैं रंग और राग के, हमसे तुम कुछ मांगने आओ बहाने फाग के। क्या बात है। मुसफ़ी गुलाम हमदानी ने इसे लिखा है।
तो होली का तो त्योहार ही ऐसा है। फागुन का महीना आयो सखी, फागुन का महीना आयो सखी, मन में कोई शोर मचावत है, मन में कोई शोर मचावत है। हर आहट पे मोहे ऐसा लगे, हर आहट पे मोहे ऐसा लगे, कोई दूर देश से आवत है, कोई दूर देश से आवत है। फागुन का महीना आयो सखी, फागुन का महीना। मदमस्त बसंती पवन बदन में अगन जगाए, बदन में अगन जगाए, ओ बदन में अगन जगाए। मदमस्त बसंती पवन बदन में अगन जगाए, मधुमास मिलन की मधुर रागिनी से तड़पाए, प्रेमियों बपिया बोल बोल, मोही पीकी याद दिलावत है, मोही पीकी याद दिलावत है। फागुन का महीना आयो सखी, फागुन का महीना आयो सखी, मन में कोई शोर मचावत है, मन में कोई शोर मचावत है। फागुन का महीना। फागुन के रंग, होली का उल्लास, चारों ओर से छलकते रंगों और उन्मुक्त हास परिहास के बीच त्योहार की छटा बढ़ जाती है। होली के त्योहार की खुशबू में कवियों ने, शायरों ने अपनी लेखनी से अनुपम रचनाएं रच दी है। रीतकालीन कवि पद्माकर जी की रचना को ही देखिए। फागु की भीर अभीरन में गई, गोविंद ले गई भीतर गोरी, भरी करी मन पद की पद्माकर, ऊपर नाई अबीर की झोरी, छीन पितंबर कम्मर ते, सुबिदा के दई, मीड़ कपोलन रोरी, नैन नचाई कहो मुस्काई लला, फिर अयो खेलन होरी। होली खेलनी हो तो कृष्ण से खेलो, उनके जैसे रंग भरे पिचकारी सब सखियों पर एक संग डारी। कितनी मनमोहक लीलाओं से श्री कृष्ण जी मन चुरा लेते हैं। तभी तो ग्वाल बाल संगी साथी राधा रानी और गोपिकाएं उन्हें कुंज कुंज होली खेलने के लिए ढूंढती फिरती हैं। कहाँ छिपे हो बंसी बजैया, कहाँ छिपे हो रास रचैया। भक्त कवि सूरदास जी ने कितनी सुंदर रचना लिखी है। ब्रज में हरि होरी मचाई, इतते आई सुघर राधिका, उतते कुंवर कन्हाई, ले ले रंग कनक पिचकारी, सन्मुख सबे चलाई, छिरकत रंग अंग सब भीजे, झुक झुक चाचर गाई, परस्पर लोग लुगाई, ब्रज में हरि होरी मचाई। होली है। आ गया रंग डालो, होली हो दिन होली का आ गया रंग डालो, होली हो। ढिम ढोल बजे ठन के मंजीरा, ठुमक ठुमक नाचे मेरी प्रीत अधीरा, मेरी प्रीत अधीरा। सांवरे के धुन में जैसे नाचे मगन मीरा, हो जी हो दिन होली का गया रंग डालो, हो जी हो दिन होली का गया रंग डालो।
बजेगी, कहेंगी सारा ला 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 ला। लाल गाल भये और लाल लाल और लाल लाल हो जी हो, मारे शर्म के है गोरी का बुरा हाल हो जी हो। दिन होली का गया रंग डालो, हो जी हो। दिन होली का गया रंग डालो, हो जी हो। कहेंगी सारा ला ला, कहेंगी और बजेगी, कहेंगी सारा ला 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 ला। मारो पिचकारी कोई बच के न जा पाए, ऐसा मलो होए होए, ऐसा मलो रंग पूरे बरस याद आए, पूरे बरस याद आए। हो जी हो। जो घड़ी का मेल जाने कौन कहाँ जाए, हो जी हो। दिन होली का गया रंग डालो, हो जी हो। दिन होली का गया रंग डालो, हो जी हो। भाई, होली का त्योहार, खुशियों का त्योहार, वर्ष भर के इंतजार के बाद इस दिन को मनाने का आनंद सभी के हृदय को प्रफुल्लित कर जाता है। बच्चों के मुख पर प्रसन्नता के भाव बिखरे होते हैं, तो वही किशोरी और युवा, उनकी टोलियां साथ में निकल पड़ते हैं पिचकारी में रंग भर के, एक दूसरे को बधाइयाँ देते लोग गुजियों और पापड़ का जो स्वाद है वो लेते हैं। कहीं ठंडई, कहीं भंग की ठंड, तो कहीं पकवानों का स्वाद, कहीं होली फूलों से खेलते लोग, तो कहीं पानी के रंग सुबह से रंगीन बना देते हैं समा को, और सभी होली के रंग में रंग जाते हैं। नाना नव रंगों को भरकर होली लाई अपनी झोली में, आओ मिलकर हिलमिल खेले इस बरस भी हम होली में। रंग गुलाल लिए हाथ उड़ाती मस्तानों की टोली, ढोल थाप पर थिरक उठे सब जन, धूम मची है होली की। रंग लगावे गालों पर कहते हैं सब धीरे से, खेलो संग सभी से मिलकर, यूं बुरा न मानो होली में। रंग में खेल रही है दिल वालों की टोली रे, भीगे दामन चोली रे। अरे अपने ही रंग में रंग ले, मुझको याद रहेगी होली रे। अरे अपने ही रंग में रंग ले, मुझको याद रहेगी होली रे। के रंग में डूब गए दिल, देखो हम मतवालों के। अरे उजला मुखड़ा देख के तेरा रंग उड़े हैं उजालों के। सात रंग में खेल रही है दिल वालों की टोली रे,
भीगे दामन चोली रे, अरे अपने ही रंग में रंग ले मुझको याद रहेगी होली रे, अरे अपने ही रंग में रंग ले मुझको याद रहेगी होली रे। आंदा है एक बार साल विच फागुन दा महीना, आंदा है एक बार साल विच फागुन दा महीना, नहा के रंग में निखर गई है आज हर एक हसीना। अरे इस मौसम में जो ना भीगे क्या है उसका जीना, सात रंग में खेल रही है दिल वालों की टोली रे, भीगे दामन चोली रे, अरे अपने ही रंग में रंग ले मुझको याद रहेगी होली। तो भाई होली का त्योहार इस तरह मनाइए कि उसकी यादें अगले साल भर तक आपके जहन में रहें। वैसे मंजरी जी आप अभी मिली हैं, आपको रंग लगाना बाकी है। बिल्कुल, अभी तो हम लोग सभी होली से खेलेंगे, है ना? इजाजत लेते हैं सभी को। आकांक्षा सिंह और मंजरी वर्मा का नमस्कार और एक बार फिर होली की शुभकामनाएं। सखी सहेली